हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू त्रिशा घर संसार। गाइस, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बच्चों की बहुत पसंदीदा रेसिपी जिसे पोटैटो स्माइली कहते हैं। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ही कम चीज़ों से ये बन जाता है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और ये देखिए, इसकी प्यारी प्यारी स्माइल देख के आपको भी इसे खाने का मन करेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। साथ में चैनल पर नया है सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 4 बॉयल आलू ले लिए हैं, जिसे मैंने 2 से 3 सीटी में पका लिया है। और इसे हम ग्रेट कर लेंगे ताकि आलू हमारे अच्छे से कद्दूकस हो जाए। तो यहाँ पे सारे आलू को मैंने अच्छे से घस लिया है। यहाँ पे मेरे पास 5 ब्रेड की स्लाइस थी, जिसका मैंने मिक्सर की जार में ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। तो ये भी हम इसमें डाल देंगे। साथ में इसमें 3 चम्मच मैं कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। और ये डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। और बस ये चीज़ें ही हमें इसमें डालनी है। नमक हमें डालना है, पर नमक हम बाद में डालेंगे। तो इन चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। तो इसका एक डो बना के रेडी करना है। तो चलिए फटाक से इसका एक डो बना के रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इसका डो बना के रेडी कर लिया है। आपको ये चीज़ याद रखना है कि आलू हमारा ठंडा होना चाहिए। तो चलिए अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तो मैं इसे रख देती हूँ फ्रिज में। और आधे घंटे पर देखिए ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है नमक, क्योंकि हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है। तो देखिए एकदम ठंडा है ये। सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं। तो नमक ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा हाथ पे तेल लगा लेते हैं ताकि हमारे हाथों पे आलू चिपके ना, जो ये डो है वो हाथों पे ना लगे। तो देखिए हमारा ये डो बन के रेडी है। अब हम इसे अच्छे से हाथों से मसल कर बाउल में रख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक शीट ली है। अगर आप चाहे तो डायरेक्टली इसे बनाएं, पर ये चौके पे या मतलब चिपके ना, इसलिए मैंने प्लास्टिक की शीट ली है। एक शीट के ऊपर दूसरा शीट, मतलब आलू की ये जो हमने टिक्की ली है वो रख देंगे लोई। और दूसरी शीट से हम इसे ऐसे हाथों से प्रेस करके थोड़ा सा फैला लेंगे। उसके बाद हम बेलन की सहायता से इसे गोल बना लेंगे, या आप जैसा चाहे वैसे आकार में इसे बना लीजिए, क्योंकि हमें तो इसे कट ही करना है, तो चाहे जैसा बनाए। तो यहाँ पे मैंने अपने हाथों से इसे अच्छी तरह से फैला लिया है। अच्छी तरह से फैलाने के बाद बेलन की सहायता से हम इसे गोल कर लेंगे। आप इसे कोई भी शेप में बना सकते हैं, क्योंकि हमें ये कट करना है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे आलू के मिक्सचर को हमने ऐसे बना के गोल रेडी कर लिया है। इसे हमें ज़्यादा मोटा या पतला नहीं रखना है, मीडियम साइज़ का रखना है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। तो देखिए ये रेडी है। इसे हाथों से थोड़ा से दबा लेते हैं। प्लास्टिक की सिलवटें इस पर पड़ गई हैं, तो थोड़ा हाथों से बड़ा कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक डब्बे का ढक्कन लिया है छोटा सा। इसकी सहायता से हम इसे गोल गोल आकार में कट कर लेंगे। तो चलिए इसके कट करके अलग प्लेट में रखे जाते हैं, या तो इसी में आप रहने दें। तो यहाँ पे हमें सारी कुकीज़ ऐसे कट कर लेनी है, सारी स्माइली को ऐसे गोल राउंड में। आप कोई भी शेप में चाहे तो कट कर सकते हैं इसे। तो यहाँ पे इतनी बना के मैंने रेडी की। यहाँ पे मैंने एक स्ट्रॉ लिया है जो लॉलीपॉप का है तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ इसे आग बनाने में इसकी। तो चलिए पहले गोल गोल करके इसकी आँखें बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबकी आँखें लगभग बना ही ली हैं, एक दो और बाकी हैं, इसे भी बना लेते हैं। आप कोई भी स्ट्रॉ यूज़ कर सकते हैं इसकी आँखें बनाने में, और नहीं हो तो आप टूथपिक भी यूज़ कर सकते हैं, या आप माचिस की तीली का भी यूज़ कर सकते हैं। और फिर उसके बाद में यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है, जिसे ऐसे हम उल्टा करके इसकी स्माइल फेस बनाएंगे। और ये काफ़ी छोटा चम्मच है, तो मैं इसे बना के देखती हूँ। हाथ पे लेके इसे बनाएंगे। देखिए एकदम परफेक्ट बन रहा है ये। आपको इसे बनाते टाइम ना बहुत हंसने आएगा, क्योंकि ना किसी की स्माइल अच्छी लगेगी, किसी के मुंह टेढ़ा लगेगा मतलब बहुत अलग अलग तरह का। यार मैं तो बनाते टाइम इसे बहुत हंस रही थी। तो देखिए ये बन गया है। और ये स्टील के चम्मच से बराबर नहीं हो रहा था, तो मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक का चम्मच यूज़ कर लिया इसे बनाने में, जिसका शेप ही स्माइल की तरह है। तो देखिए इससे ये बराबर बन रहा है। तो देखिए इसकी स्माइल मैंने रेडी कर लिए हैं। इसी तरह से हम सारे डो को ऐसे ही प्लास्टिक की शीट पे फैला के और उसे कट करके फिर इसकी स्माइल बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे मोस्टली मैंने सबका लगभग स्माइल और आँखें बना के रेडी कर ली है।
इसके बीच में आपको थोड़ा सा गैप रखना है, वरना फ्राई करते टाइम ये स्माइल फिर से चिपक जाएगा एक दूसरे में। और गैप रहेगा ऐसे इस तरह से, तो ये स्माइल एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं। तो इसी तरह से बाकी डो का भी मैंने स्माइल बना के रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे हमारी स्माइली तैयार हैं। इन सभी को हम भी एक प्लास्टिक के प्लेट में रख देंगे। प्लास्टिक के प्लेट में मैंने इसलिए रखा है ताकि हमारी जो आलू का मिक्सचर है वो चिपके ना। तो यहाँ पे मैंने सब बना के रेडी कर लिया है। ये लास्ट में डो थोड़ा सा ज़्यादा बच गया था, तो मैंने इसका मोटा सा स्माइली बना लिया है। तो अब हमें इसे फ्रिज में रख देना है आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद एक डो का छोटा सा बॉल हम इसमें डाल के देखेंगे। तेल यहाँ पे गर्म करने रखा है और हमारा तेल अच्छे से गर्म है। अब एक एक करके स्माइली इसमें डाल देंगे। आपको याद रखना है कि स्माइली बनाने के बाद आपको आधे घंटे फिर से फ्रिज में इसे रख देना है। उसके बाद ही ये बहुत ज़्यादा अच्छे बनेंगे, वरना ये अच्छे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे हमें इसे तेल में डीप फ्राई कर लेना है। अगर आपके पास अवन हो तो आप इसे अवन में भी पका सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे स्माइली अच्छे से रेडी हो रहे हैं। चलिए इसे पका लेते हैं अच्छी तरह से। दोनों तरह से देखिए, इसे मैंने थोड़ा सा लाल कर लिया। आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा पका सकते हैं। तो मैंने इसे रेड रेड पका लिया है। ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे तेल में से बाहर निकाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से हंस रहा है ये तो यहाँ पे हमारे स्माइली रेडी है। इसे एक प्लेट में निकाल लिया। इसी तरह से सारे स्माइल बना के हमने रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।